दोस्तों आज हम आए हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सरप्राइज लेके श्रेष्ठ के लिए। श्रेष्ठ आज अपने अंकल के साथ बहुत ज़्यादा बिजी है मिट्टी का एक घर बनाने में। उसको क्या पता, उसके अंकल ने उसके लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज सोच के रखा है। हम आगे देखेंगे कि क्या है वो सरप्राइज। अभी फिलहाल हम श्रेष्ठ का मिट्टी का घर देख लेते हैं। घर तो उन्होंने बहुत अच्छा बनाया है, कितने सारे पत्थर लगा दिए, लेकिन इसका दरवाजा कहाँ है भाई? चलो इसको छोड़ो, हम आगे आपको लेके चलते हैं कि उसके अंकल ने उसके लिए क्या सरप्राइज सोच के रखा है और उसके अंकल क्या बना रहे हैं उसके लिए। चलिए। वाओ, मुझे तो ये कैंपिंग टेंट लग रहा है। बहुत अच्छा बना रहे हैं। वेरी गुड। श्रेष्ठ को ये बहुत अच्छा लगेगा। श्रेष्ठ तो इसको देख के बहुत ज्यादा खुश हो जाएगा। जंगल कैंपिंग का मजा लेने वाला है। अंकल ने पूरी तैयारी करके रखी है। बहुत अच्छा लग रहा है। चलो इसको अंदर से देख लेते हैं। खुश हो जाएगा श्रेष्ठ इसको देख के। अरे ये क्या? अंकल ने तो कुछ और भी सोच के रखा है यहाँ पे। ये तो जगह का सर्वे कर रहे हैं। क्या बनाएंगे यहाँ पे? क्या लगता है आप लोगों को क्या बनेगा यहाँ पे? चलो देखते हैं। अरे ये तो किसी पॉपअप होम का आइटम लग रहा है मेरे को। अब समझ में आया मुझे। ये तो बहुत बड़ा सरप्राइज है श्रेष्ठ के लिए। चलो देखते हैं अंकल कैसे बनाते हैं इसको, टेंट को।
वाह, ये तो बहुत अच्छा हो गया। चलो अब हम श्रेष्ठ को बुला के लाते हैं। पापा इसको उठा के दे। ओके। ये कौन सा पेड़ है? ये जामुन का पेड़ है। ओके। और ये कौन सा बात पेड़ है? यहाँ श्रेष्ठ बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड है अपने सरप्राइज को देखने के लिए। जल्दी जल्दी में वो साइकिल पे बैठता है। ओ ये क्या, बच गया वो गिरने से। चलो अब हम आगे उसको लेके चलते हैं सरप्राइज की ओर। एक्साइटमेंट तो देखो, एक्साइटमेंट में बाबू से सीट बेल्ट भी नहीं लग रही है। ओह नो। पापा सीट बेल्ट लगा दो। इसको यहाँ से लगा दो। ऐसे, वेरी गुड। चलो ये कौन सा पेड़ है? ये फूल का पेड़ है। ओहो, वेरी गुड। चलो हम आगे चलते हैं। वाह, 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 पापा आपका बहुत अच्छा पार्क है। वाह, देखो अनार। अनार खाऊंगा मैं। खाओगे? हाँ। मैं कुछ अनार तोड़ दूँ? ये भी जी। आपको नहीं खाना? ओके। देखो ये। चलो और भी देख लेते हैं। यहाँ पे वो अपने घर में और अपने कैंप में जाने के लिए इतना ज्यादा एक्साइटेड है, पर उसके अंकल उसको पेड़ ही दिखाई जा रहे हैं तब से। बहुत सारे पेड़ हैं। नीचे उतार दो। चलो हम अपने घर जाते हैं। वहाँ पे जाके हम थोड़ा सा पानी पी लेंगे। कितना अच्छा डेकोरेट किया है अंकल ने। वाह, दोनों साइड सिमेट्री बना के गमले लगाए हैं। एक बढ़िया रास्ता, एक चेयर और बहुत ही प्यारा पॉपअप टैग। वाह, ये आप क्या कर रहे हो इसके अंदर? मैं खेल रहा हूँ। खेल रहे हो? ये लो, आप पानी पी लो। आपने पी लिया पानी? हाँ। चलो अब हम थोड़ी सी देर खेल के आ जाते हैं। चलो दूसरे ट्रेन में चलते हैं। उस वाले टाइम में पापा वो दे दो, वो दे दो, वो दे दो। चलो अंदर जाओ। मुझे मैंने लिया। अब मैं इसे खेल सकता हूँ। क्या है इसे? मैं इसे खेला। वाह, आपका दूसरा खिलौना कहाँ पे है? दूसरा खिलौना मैं लेके आता। दूसरा खिलौना जियो कि मैं इसे खेल सकता हूँ। इस वाले खिलौने पे भी मिट्टी क्यों लगा रहे हो? उसको बजा के दिखाओ। उसको बजा के दिखाओ।
अमरूद लेने चलते हैं। वाह, यहाँ पे एक अमरूद का भी पेड़ है। मुझे लग रहा है इस पे बहुत अच्छे अमरूद होंगे। अरे अरे, तो और पेड़ भी हैं यहाँ पे, बेल है, एक अनार है। अमरूद देख लेते हैं हम इस पे। ओ, बहुत सारे अमरूद। क्या क्या क्या? जहाँ श्रेष्ठ आया तो, पर उसने अमरूद नहीं तोड़ा। पता है क्यों? उसने बोला मेरे हाथ गंदे हैं, क्योंकि उसे मिट्टी में खेलना था। उसको पता था अगर उसने अमरूद तोड़ा तो फिर हाथ साफ करने पड़ेंगे अमरूद खाने के लिए। लेकिन उसके पापा ने एक अमरूद तोड़ा और उसको खिलाया। और श्रेष्ठ को पता है अमरूद कैसा लगा? आइए खुद श्रेष्ठ से पूछते हैं कि उसको कैसा लगा अमरूद। यम्मी। आगे देखो, कैसा लगा आपको? वाव। अब ये क्या बना रहे हो आप? क्या बना रहे हो? क्या बना रहे हो? गंदा कर रहे हो? डंडा छुपा दिया। यहाँ पे उसकी तुतलाती हुई आवाज में मेरे को खुद नहीं समझ में आ रहा था वो क्या कहना चाह रहा था। असल में उसने मिट्टी में डंडा छुपाया था। आज श्रेष्ठ का बहुत बेहतर दिन था। उसके अंकल का सरप्राइज उसको बहुत अच्छा लगा। आज वो बहुत देर तक मिट्टी में भी खेला। उसने अमरूद खाया, अनार खाया और पानी पिया। चलो आज हम आपको यहीं पे बाय बोलते हैं और अगले एपिसोड में कुछ नया लेके फिर मिलते हैं आपसे। आप लाइक करो और सब्सक्राइब करो।